Good morning, children. Children, open your book, English book, page number 35. Okay, page number 35 open कीजिए बेटा. Today we will read sound of words OW. Okay, बेटा पहले मैम ने आपको सारे साउंड रीड करा दिए हैं, तो आज हम कौन सा साउंड रीड करेंगे? OW. OW को क्या बोलते हैं बेटा? कौन सा साउंड आता है OW का? O. क्या आता है? O. ओके, ना स्पीक विद मी. ओके, सब मैम के साथ बोलेंगे. S O W. O. सो मीन्स होता है बेटा. ना लुक एट द पिक्चर. पिक्चर में क्या कर रहा है बॉय? यस, बीज बो रहा है ना, तो सो मीन्स होता है बीज बोना. ओके, नाउ नेक्स्ट BOW. बी का साउंड है ब. OW का साउंड क्या बताया मैम ने? यस, O. ओके, O इनका एक ही साउंड आएगा, OW का O. ब ओ, बो मीन्स होता है धनुष. पिक्चर में शो कर रखा है ना बेटा. नाउ नेक्स्ट LOW. लो मीन्स होता है बहुत कम. गिलास में नाउ लुक एट द पिक्चर. यहाँ पे गिलास की पिक्चर बनी हुई है और यहाँ पे वाटर थोड़ा सा रखा हुआ है ना, तो लो मीन्स होता है बहुत कम. SH. OW. शो. ओ एक सो था और यहाँ पे शो H लग गया ना बेटा, एस का SH का साउंड ओ. शो. ओके, I have already told you in previous work. I have already told you कि साउंड ऑफ वर्ड श, क्र, ये सब मैम ने आपको पहले रीड करा दिए. ओके, तो SH का साउंड होता है श. OW. ओ. शो मीन्स होता है प्रदर्शन करना, दिखाना. कोई भी शो देखे आपने तो क्या होता है? दिखाना. शो मीन्स होता है प्रदर्शन करना, दिखाना. ओके, नाउ नेक्स्ट होता है, नेक्स्ट बेटा GR. तो GR का साउंड क्या बताया मैम ने? ग्र. GR. तो GR का मैम ने क्या साउंड बताया है? यस, अवनीश आप बताओ बेटा. नहीं, क्र नहीं, ग्र. OW. ग्रो मीन्स होता है बढ़ना. ना लुक एट द पिक्चर. सीड है, सीड में क्या प्लांट ग्रो कर रहा है ना, पौधा बढ़ रहा है. यस, CR. यस, ये है बेटा, इसको बोलते हैं CR का साउंड क्या होता है? क्र. OW. क्रो मीन्स कौवा. ओके, TH. थ्र. तो R भी ऐड हो गया ना, तो थ्र. OW. थ्रो मीन्स फेंकना. हम कहाँ फेंकते गार्बेज वगैरह? डस्टबिन में ना, तो यस, थ्रो मीन्स फेंकना. ओके, नाउ सब अपनी नोटबुक ओपन कीजिए बेटा और हम ये साउंड्स लिखेंगे भी. ओके, नाउ विच डे इज टुडे? मंडे. क्लास वर्क डेट है 22, मंथ 11, ईयर 2021. साउंड ऑफ वर्ड्स OW. तो OW का साउंड क्या बताया मैम ने? O. साउंड ऑफ वर्ड्स O. ओके, ना फर्स्ट हम लिखेंगे सो. S प्लस OW इक्वल सो. ओके, सो नेक्स्ट है बो. B प्लस OW. जब हम कर्सिव राइटिंग लिखते हैं बेटा, तब तक हम लीव नहीं करते पेंसिल. ओके, बो जब तक कि हमारा वर्ड या सेंटेंस कंप्लीट नहीं हो जाता. ओके, BOW. बो वर्ड या लेटर कंप्लीट नहीं हो जाता. ओके बेटा. लो. L प्लस OW. लो.
ल ओ लो। नेक्स्ट साउंड है, नेक्स्ट साउंड ऑफ वर्ड्स शो, एस एच, श, श प्लस ओ, श ओ इक्वल शो, शो। ओके, नेक्स्ट साउंड ऑफ वर्ड्स है ग्रो, ग्रो, जी आर, ग्र प्लस ओ, ओ डब्ल्यू इक्वल ग्रो, जी आर ओ डब्ल्यू। ओके, ग्रो। नेक्स्ट साउंड ऑफ वर्ड्स है क्रो, सी आर, क्र प्लस ओ डब्ल्यू, क्रो, क्रो, सी आर ओ डब्ल्यू, क्रो। ओके बेटा, नाउ ओपन योर बुक, ओपन योर बुक। नेक्स्ट पेज नंबर आपको मैम राइटिंग भी करवाएंगे। ओके, तो पेज नंबर आप कौन सा पेज नंबर ओपन करेंगे? पेज नंबर 25। ओके, नाउ लुक हियर, मैम ने आपको पहले रीड करवाए हैं ना, आपको रीडिंग करवाया था, तो आज मैम आपको नहीं सॉरी निब, निब एंड ओके ओके। ना पेज नंबर, वेट बेटा, ये सॉरी बेटा, उसमें मैम ने पेज नंबर 20 पेज नंबर शायद रॉन्ग बोल दिया था। अब मैम आपको पेज नंबर 19 का राइटिंग कराएंगे। ओके बेटा, पेज नंबर 19 ओपन कीजिए। अनिप, यस, मैम ने आपको पहले भी रीड कराया है। ओके, आज हम राइटिंग करेंगे। ओके, टॉपिक है हमारा राइटिंग। ओके, नाउ लुक हियर, पहले हम बुक से देखेंगे क्या लिखा है। ए को मैम ने क्या बताया है? एन आई बी, एन आई बी, बेटा सब कर्सिव राइटिंग में लिखेंगे। ओके, निब, साउंड ऑफ वर्ड्स इब, और कौन सा वॉवल यूज हो रहा है? आई, यस, एंड ए एन डी, इसको हम क्या बोलते हैं बेटा? एंड अ बिब, बी आई बी, बिब। नेक्स्ट लाइन है टॉम, टी ओ एम, टॉम, टी ओ एम, टॉम, डब्ल्यू डब्ल्यू ई ए आर एस, वियर्स, अ बिब, बी आई बी। यस बेटा, जो ये डॉट है उसको हम बोलते हैं फुल स्टॉप। क्या बोलते हैं? फुल स्टॉप। जहाँ पे ये डॉट लगा है ना, इसको क्या बोलते हैं? फुल स्टॉप। ओके, नाउ नेक्स्ट लाइन है एच ई, ही, एच ई, ही हैज़, एच ए एस, हैज़, अ निब, एन आई बी, निब, फुल स्टॉप। इसको हम क्या बोलते हैं बेटा? फुल स्टॉप। फिर नेक्स्ट लाइन है द, टी एच ई, टी एच ई को क्या बोलते हैं? द, निब, एन आई बी। नाउ लुक एट द, मैम को देखो यहाँ पे, मैम क्या देखो, मैम ने निब लिखा है ना, तो मैम ने पहले क्या लिखा? एन आई बी, लेकिन आई को हमने, आई के ऊपर जो डॉट लगता है तो वो हम बाद में लगाते हैं। ओके, आई एस, इज। ओके, कर्सिव में, जब हम कर्सिव में लिखते हैं तो पूरा वर्ड कंप्लीट करके तब डॉट या टी पे जो स्लीपिंग लाइन लगती है ना बीच में, वो बाद में लगाते हैं। ओके, नियर, एन ई ए आर, नियर, द, टी
H E, देखो मैम टी के स्लीपिंग लाइन, शॉर्ट स्लीपिंग लाइन बाद में लगा रहे हैं ना। द रैग, R A G, रैग, फुल स्टॉप। नेक्स्ट लाइन है T H E, द बिब, B I B, बिब, is is, is on the THE, the mat, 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 फुल स्टॉप। ओके बेटा, ओके चिल्ड्रन, तो आप भी ऐसे ही करोगे। डू योर वर्क नीट एंड क्लीन। राइटिंग का मतलब क्या होता है? साफ साफ लिखना। ओके, थैंक यू बेटा।